देखिए, एक एयरप्लेन 33 से 42,000 फीट की ऊंचाई पर उड़ता है। इतनी ऊंचाई पे हवा का प्रेशर 4 से 5 psi तक होता है और अंदर का 12 से 13 psi होता है। इतना ज्यादा प्रेशर होने की वजह से खिड़की टूटते ही अंदर की चीजें हवा में बाहर तेजी के साथ निकलेंगी। लेकिन आप सोचेंगे कि बाहर प्रेशर कम होता है तो आसपास के लोग बाहर उड़ जाएंगे, तो ये क्यों नहीं उड़े? ऐसा इसलिए हुआ कि सिर्फ प्लेन का सिर्फ एक ही गिलास टूटा है। प्लेन की गिलास से नहीं बनती बल्कि स्ट्रेच लेयर से बनती है। ये मटेरियल दुबला शार्प होता है लेकिन ताकत में ये सबसे आगे है। इस मटेरियल की एरोप्लेन की विंडो में 3 लेयर होती है। अगर अंदर वाली एक लेयर टूट भी जाए तो बाहर 2 लेयर और होती है जिन्हें तोड़ना बहुत ज्यादा मुश्किल है। लेकिन गलती से अगर ये भी टूट जाए तो सबका बचना नामुमकिन है।